हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त जल प्रताप सिंह। आज का हमारा टॉपिक है कफ सिरप। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा दीजिए ताकि इसी तरह नए नए वीडियो आप तक अपडेट होता रहे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक क्या था? कफ सिरप। कहने का मतलब खांसी। दोस्तों, अब आज की डेट में अब खांसी आएगा ही, क्योंकि ठंडी आने वाली है और अक्सर ठंडी मतलब खांसी आता रहता है। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक क्या है? खांसी का सिरप। दोस्तों, हम सबसे पहले बात करेंगे कोजोम सिरप की। दोस्तों, ये जो 3 ठो सिरप है ये तीनों खांसी का है। पहला नंबर पे है कोजोम, दूसरे नंबर पे है बेनाडिल और तीसरे नंबर पे है जेडेक्स। दोस्तों, ये तीनों सिरप खांसी की है और इसका जो फार्मूला है, तो जो कोजोम है और जेडेक्स है इसमें थोड़ा फार्मूला जो है वो मेल नहीं खा रही है, लेकिन है तीनों सिरप खांसी का ही। दोस्तों, सबसे अच्छी सिरप अगर बात कहें, जिसे कहते हैं ब्रांड, अगर जो सबसे अच्छी सिरप है वो है बेनाडिल, जिसे ब्रांड बोला जाता है, यानी कहने का मतलब इथिकल। तो सबसे अच्छी सिरप बेनाडिल, दूसरे नंबर पे है कोजोम और तीसरे नंबर पे है जेडेक्स। और ये तीनों सिरप बहुत अच्छी है, लेकिन अगर इथिकल की बात करें, अगर ब्रांड की बात करें, वो बेनाडिल है। और है तीनों सिरप बहुत अच्छी। कोजोम भी बहुत अच्छा है, जेडेक्स भी बहुत अच्छा है। जेडेक्स में डेक्सामेथासोन, हाइड्रोक्लोराइड है ना, और इसमें सब कुछ दिए हैं। और कोजोम में सब कुछ है। और दोस्तों, सिरप को पीने के बाद आधे घंटे पानी नहीं पीना है। जो खाना पीना रहेगा वो आप सबसे पहले पी लीजिए, जो खाने पीने की चीज़ हो सबसे पहले। और सिरप पीने के बाद आपको आधा घंटा कुछ नहीं खाना पीना है, ताकि ये सिरप, चाहे कोई भी सिरप हो, अगर खांसी की बात आए, चाहे कोई भी सिरप हो, चाहे जेडेक्स हो, चाहे ब्रोजेडेक्स हो, चाहे बेनाडिल हो, चाहे फेंसेडिल हो, बहुत सारे सिरप आते हैं खांसी की, चाहे कोई भी सिरप हो, खाना पीना खाने के बाद सिरप पीना है। और सिरप पीने के बाद आधे घंटे अपने मुंह में कुछ नहीं डालना है, ताकि ये सिरप आपके गले में लगे रहे। दोस्तों, सिरप बहुत अच्छा है। इसको 3 टाइम पीना है, सुबह, शाम और दोपहर। चाहे कोई भी सिरप हो, अगर खांसी आ रहा है आप लोग को तो 3 टाइम पीना है। खासकर 15 साल से ऊपर वाले के लिए है ये। 15 साल से ऊपर वालों के लिए, जो और मतलब 10 साल से ऊपर वाले भी देना चाहिए। लेकिन जैसे और बहुत सारे छोटे, जैसे मान लीजिए 1 साल हो गया, 2 साल, 3 साल हो गए, उनके लिए छोटे छोटे सिरप आते हैं, जैसे टिक्सिलिक्स हो गया, बहुत सारे आते हैं, उनको भी 3 टाइम देते हैं, 2 या 3 टाइम, यानी कहने के बाद सभी को, है ना। तो दोस्तों, कहने का मतलब हमारा ये है कि चाहे कोई भी सिरप हो, अगर खांसी आ रहा है आप लोगों को तो सिरप को 3 टाइम पीना है। और पीने के बाद आधे घंटे कुछ नहीं खाना पीना है, और आधे घंटे तक कुछ नहीं खाना पीना है, फिर बाद में चाय आप खाते रहिए। तो दोस्तों, आज के वीडियो आप लोग कैसा लगा? वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन घंटी को ज़रूर दबाओ, ताकि यही तरह नए नए वीडियो अपना पंचन के नोटिफिकेशन मिलत रहा। चलिए थे हम थोड़ा सा अभी जो 2-3 पॉइंट है हम बघेली में बोल दिए हैं, ताकि हम विंध्य प्रदेश के हैं, मध्य प्रदेश के, तो कुछ बघेली बोल दिए हैं। तो दोस्तों, चलिए थे। जय राम जी, जय सिया राम।